बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम डियर स्टूडेंट्स, टुडे वी विल स्टार्ट 12th लेक्चर ऑफ वायरलेस नेटवर्क कोर्स। दिस लेक्चर इज अ कंटिन्यूशन ऑफ द प्रीवियस लेक्चर व्हिच वाज अबाउट फंडामेंटल्स ऑफ सेलुलर नेटवर्क्स। इन द लास्ट लेक्चर वी हैव सीन दैट व्हाट आर द बेसिक्स एंड व्हाई डू वी नीड टू हैव अ सेलुलर नेटवर्क्स। सो टुडे वी विल कंटिन्यू टू हैव सम मोर कॉन्सेप्ट्स अबाउट द सेलुलर नेटवर्क्स। इन टू डेज लेक्चर, first of all we will review the previous lecture, what we have discussed in the last lecture, and then we will talk about the today's lecture. In today's lectures we will look at the channel assigning strategies. How can one assign channels to a particular base station? Okay, we will see some different channel assigning strategies, and then we will look at the handoff strategies. Handoff means that when a mobile user moves from one cell to another cell while the call is in progress, so we have to hand off from one cell to another. So we will see different strategies that how can we hand off from one cell to another cell. And then we have also decided that when we need to hand off a particular conversation. So we will see some parameters, that what is the criteria that we have to hand off now, what is the suitable time for handoff. And then we will see that what are the fundamental techniques in the first generation networks and then in the second generation networks. In first generation networks, basically handoff was performed by the base stations, while in the second generation the concept was changed. So in that, basically mobile set is responsible for handoff procedures, to initiate a handoff. And of course in both of these strategies, a mobile switching center supervises these functions, and the main decision is taken by the mobile switching center. And then we will see some prioritizing methods of handoff, that sometimes we have to prioritize particular requests to assign a channel or to assign a resources for handoff, because we believe that blocking a current call in progress is more annoying than blocking a new call request. So we will see that we have to prioritize a handoff request against a new call request. In that we will see two different techniques. One is a guard channel concept. Guard channel means that we exclusively allocate number of channels for handoff request, while these channels cannot be assigned to a normal voice call request, a new call request. And second technique is that we can, in order to reduce the probability of handoff blocking, we can queue the request, because we will see that in the second generation we have sufficient time for handoff. So if we have sufficient time and a channel is not available for the time being, for the particular time, then we can queue those requests, and then when a channel is available within that time period, then we can assign that channel to the handoff request. And finally we will see what are the practical considerations, what is actually implemented in the cellular networks. There is a concept of umbrella cell. Umbrella cell is basically designed to support a diverse velocity of mobile users. For example, some users are moving at very high speed. For example, a car driver has a mobile set and it's moving at higher speed, and it may traverse a distance of few hundred meters in a matter of seconds. So in the other case, we have a pedestrian users which are moving at very slow speed. So we have to support some structure so that both of these can be supported together in a single cell. So the umbrella cell is basically designed to provide both of these different speed users. And then there is a concept of cell dragging. In cell dragging, we will see that basically when we have if we want to increase the capacity of the system, then we can divide the existing cells into micro cells. So in a macro cell, the coverage region of a particular base station is very small. So in that case, the power strength, the signal strength of a particular user does not decay
rapidly does not decay until to a certain threshold, so that we can initiate handoff. So handoff will never be initiated, and then we will see that that user will be moving in the another base station, another cell, and it will interfere with the other stations. So this was about, this will be about the today's lecture. And but if you look at the previous lecture, then we have seen cellular concept. The basic question was that why do we need to have a cellular network, cellular system? We said before that in the early days of mobile communication, of wireless communication, there were large antennas, high transmission power was used to propagate a signal. So in that case, the user was able to get a coverage at very long distances, about 1,000 kilometers, you can say. So in that distance, there was a single antenna, and in that 1,000 kilometer square area, there was a single cell, a single base station. So let's say if there were 12 channels available for that cell, it means that in 1,000 kilometer square area, we can simply accommodate just a 12 number of users. So you can see that that was a very low capacity of the system. So in order to enhance that capacity, there was an idea of cellular concept, that we can divide a large coverage region into small cells, and then in each cell we will have a different base station which will be transmitting at low power, so that that signal can be received within a particular sub region. So in that way, we were able to reuse the frequency, we were able to reuse the channels in different regions. So the basic mechanism was that we will not overlap these channels in the neighboring cell in order to avoid from the interference. So we have seen that basically we divide into cells, the whole region is divided into cells, and each cell there is a base station which was allocated a subset of the total available channels, and then each base station in the neighboring base cells, each base station has a different set of these channels. So in a neighborhood, we will see that these channels, the whole available channels, are basically distributed among all the neighborhood channels, and it was made sure that these channels will not be allocated to a cell which is in the close vicinity of the current cell. So we will have a certain separation in terms of distance between two cells, so that those channels which have been allocated to one cell can be allocated, can be reused in another cell, given that there is a certain distance between these two cells. Let's suppose that we have S number of total channels available in the cellular system, and if one cell is allocated K number of channels, then we can say that we will have N is equal to S over K number of different cells which will have different allocated channels and which are not overlapping. So if we say that if we have such N cells, and we can combine these such cells and give a name as a cluster. So basically the size of this cluster will be equal to N. So if this size, if we replicate this cluster into in a whole region, then that will be a reusability of the number of channels. So if N is larger, then you can say that cluster size will be larger. So if N is small, then cluster size will be small. So N, if for a small value of N, you can say that the whole region will be covered with a more number of replications of such cluster. So basically this represents the reusability or capacity of the system. If we replicate larger number of clusters, then we will have a more capacity available in the system. So we introduced this basically reusability concept, and then we said that okay, now once we have decided the size of cluster, with this value of N is basically determined from some another equation. So that N is, it cannot be an arbitrary value. Basically there is some certain equation formula. From that equation we can find out the proper value of this N. So this equation is basically N is equal to I square plus I j plus j square, where I and j are two positive integer values. So from these integer values we can find out the value of this N. And then we said that okay, now
in order to analyze or design a system, we have to represent the coverage area with a regular shape. So for that regular shape, we said that the hexagonal shape is an appropriate shape in order to represent the coverage region. So the coverage of actual base station is called footprint. So footprint can be different from the representation of this shape because footprint is dependent on the propagation conditions in the environment. So which may vary in the different regions. So we cannot exactly determine this footprint in order to analyze, in order to study the performance of the system. For that purpose, we said that, okay, a circle can be a natural choice for representation of this coverage, but we have said that in order to cover the whole area, we have, if we overlap the circles, then you can say that there will be interference. And if there is no overlapping circles, then we will say that there will be a gap between the two circles. So in order to avoid from overlapping these gaps, a hexagonal shape was the most suitable shape. And with the hexagonal shape, we can have a fewest number of such shapes in order to have in order to cover the whole region. So that was a basic natural choice. And all the next derivations or formulations are based on this hexagonal geometry. Okay, now once we have decided the value of n which can have computed from I square plus ij plus j square. Now if we want to find out the reusable cell where a co-channel cell, means that a cell which will have a same set of channels used in it. So if you want to find the co-channel cell, then there was a method that we can find out. It was shown that in a hexagonal shape, each neighborhood hexagon is basically at 60 degree angle from the center of the hexagon. So if we want to trace out the co-channel cell, then we can say that if we trace I number of hexagons from center of the given hexagon towards the center of the other hexagon in a series, and if we traverse I number of such hexagons and then we rotate 60 degree in counterclockwise and move J number of hexagons in that direction, then we can find out the cell which is basically using co-channel, which is using basically similar channels. So that was a method of finding out the co-channel cell. तो आज के इस लेक्चर में जो है हम चैनल असाइनमेंट स्ट्रेटजी से स्टार्ट करते हैं. चैनल असाइनमेंट स्ट्रेटजी बेसिकली जो है वो यूज होते हैं एफिशिएंट स्पेक्ट्रम यूटिलाइजेशन के लिए. और इन ऑर्डर टू एफिशिएंट यूटिलाइज द स्पेक्ट्रम, देयर आर टू ऑब्जेक्टिव दैट वी हैव टू कंसिडर इन चैनल असाइनमेंट्स. सो वन ऑफ दैट ऑब्जेक्टिव इज इंक्रीजिंग सिस्टम कैपेसिटी, कि आपका जो सिस्टम है बेसिकली उसकी कैपेसिटी आपने इंक्रीज़ करनी है, जो कि रियूजबिलिटी का भी बेसिकली कॉन्सेप्ट था. कि रियूजबिलिटी हम इसीलिए कर रहे हैं कि हम सिस्टम कैपेसिटी को इन्हांस करना चाह रहे हैं. तो इसीलिए जो चैनल असाइन करते हैं वो इस चीज़ को, इस ऑब्जेक्टिव को मद्देनजर रखते हुए हमने चैनल असाइन करने हैं, ताकि हमारा जो रियूजबिलिटी वाला कॉन्सेप्ट है वो उस पर इफेक्ट ना हो, या हमारी सिस्टम कैपेसिटी हम इंक्रीज़ करना चाह रहे हैं वो उस पर इफेक्ट ना हो. दूसरी चीज़ ये है कि इंटरफेरेंस जो है वो कम से कम हो. इंटरफेरेंस इसलिए कि जब आप चैनल जो है आप सिमिलर चैनल एक दूसरे सेल को असाइन करते हैं, तो ऑफ कोर्स उसमें जो है आपको चांसेस हैं कि वो को चैनल इंटरफेरेंस आ जाएगी, या इवन के सम टाइम अगर एडजेसेंट चैनल हैं तो एडजेसेंट चैनल्स की वजह से भी इंटरफेरेंस आ सकती है. तो ये जब चैनल असाइन करते हैं रियूजबिलिटी के लिए, तो चैनल असाइनमेंट आपने इस तरह से करनी है कि सिस्टम में इंटरफेरेंस कम से कम हो. और ये दो ऑब्जेक्टिव बेसिकली एक दूसरे के डाइवर्स ऑब्जेक्टिव हैं. अब हमें इनका एक ट्रेड ऑफ चाहिए, ताकि हम सिस्टम कैपेसिटी को भी हम इम्प्रूव कर सकें और इंटरफेरेंस भी कम से कम कर सकें. तो बेसिकली इंटरफेरेंस आपका एक लिमिटिंग फैक्टर है सिस्टम कैपेसिटी को इंक्रीज़ करने के लिए. तो इसलिए जो चैनल असाइनमेंट स्ट्रेटजीज हैं, इन दोनों चीज़ों को देखते हुए जो हम डिवाइस करते हैं. बेसिकली जो है चैनल असाइनमेंट स्ट्रेटजी को हम दो तरह से क्लासिफाई कर सकते हैं. एक है फिक्स्ड चैनल असाइनमेंट स्ट्रेटजी, दूसरी है डायनामिक चैनल असाइनमेंट स्ट्रेटजी. फिक्स्ड चैनल असाइनमेंट स्ट्रेटजी में ये होता है कि हर बेस स्टेशन को या हर सेल को आप जो है एक फिक्स नंबर ऑफ या सेट ऑफ सेल्स जो हैं, वो सेट ऑफ चैनल जो हैं वो आप उसको एलोकेट कर देते हैं, और फिर वो बेस स्टेशन जो है हमेशा उन्हीं ही चैनल को ही यूज़ करता है, चाहे न्यू कॉल रिक्वेस्ट हो या कोई हैंड ऑफ रिक्वेस्ट हो, चाहे जिस तरह की भी कॉल रिक्वेस्ट होंगी वो हमेशा उन चैनल्स को जो है वो यूज़ करता है.
जो उसको गिवन चैनल है। और जब भी कोई नई कॉल रिक्वेस्ट आती है तो वो अगर तो उस बेस स्टेशन के पास अगर तो अनयूज चैनल्स हैं कि अगर वो पॉपुलेटेड नहीं है, उसके पास फ्री चैनल्स अवेलेबल हैं, तो फिर तो सूरत में होता है कि वो उन चैनल में से किसी कोई एक चैनल जो है वो उस नई रिक्वेस्ट को असाइन कर देता है। और अगर जो है वो तमाम के तमाम चैनल जो हैं वो इन यूज हैं, ऑलरेडी एलोकेटेड हैं, तो उस सूरत में आपकी कॉल जो है वो ब्लॉक हो जाएगी। तो कॉल ब्लॉकिंग उसमें हो सकती है कि जब आपके ज़्यादा नंबर ऑफ यूज़र्स आ जाते हैं एक सेल में, पर्टिकुलर सेल में, जिस तरह कि अर्बन एरियाज़ में होता है कि आप एक सेल में एक वक्त में जो है वो उसकी कैपेसिटी से ज़्यादा यूज़र जो उसमें आ जाते हैं, तो उस सूरत में भी आपकी कॉल जो ब्लॉक उसमें हो सकती है। या ये कि एक सेल से दूसरे सेल में हैंड ऑफ आ जाती हैं, तो उस केस में भी आपको जो है वो नई चैनल की रिक्वेस्ट होती है, तो आप उनको जो है वो पूरा करते हैं। तो अगर तो कोई चैनल अवेलेबल नहीं है तो उस सूरत में आपकी जो हैंड ऑफ या कोई भी नई रिक्वेस्ट है तो आपकी ब्लॉक हो जाएगी। अब बेसिकली ये जो टेक्निक है ये इतनी एफिशिएंट नहीं है, इसलिए कि आपके ट्रैफिक कभी स्मूथ नहीं होती। हो सकता है कि बाद सेल्स में आपकी ट्रैफिक जो है वो ज़्यादा हो, बाद सेल में बहुत कम हो, तो उस सूरत में इस चीज़ को ऑप्टिमाइज करने के लिए या इस चीज़ को जो है कंट्रोल करने के लिए कोई फिक्स असाइनमेंट स्ट्रेटजी गो के बहुत सिंपल है इम्प्लीमेंटेशन वाइज, लेकिन ये है कि ये स्पेक्ट्रम का इनएफिशिएंट यूटिलाइजेशन है। तो इस इनएफिशिएंसी को कंट्रोल करने के लिए, इसको ओवर कम होने के लिए एक जो कॉन्सेप्ट इसमें होता है कि बोरिंग चैनल्स, कि हम चैनल जो बोरो करते हैं अपने नेबरिंग सेल से या कोई भी सूटेबल सेल उससे, हम जो है वो जिसमें कि अनयूज चैनल्स काफ़ी ज़्यादा तादाद में है तो वहाँ से हम चैनल जो है बोरो करते हैं। और सेल जो है जब भी एक लेट्स से एक सेल के पास रिक्वेस्ट जो है वो फुलफिल नहीं हो पा रही तो वो मोबाइल स्विचिंग सेंटर को जो है वो रिक्वेस्ट करता है और वो फिर आपके कोई भी सूटेबल सेल से जो आपके एक चैनल जो बोरो करता है। लेकिन इसके साथ साथ मोबाइल स्विचिंग सेंटर ये भी टेक केयर करता है, ये जो पूरा प्रोसेस है चैनल बोरिंग का इसको सुपरवाइज करता है, ताकि एक सेल को जो चैनल बोरो कर रहा है अपने डोनर सेल से, डोनर सेल वो सेल के जिससे हम चैनल बोरो कर रहे हैं, अगर तो वहाँ से वो चैनल बोरो कर रहा है और उसके नेबर्स में कोई और ऐसा नहीं है जो आप नया सेल जब आपने बोरो किया कि जो कि सेम चैनल को यूज़ कर रहा है या उसके साथ कोई एडजेसेंट चैनल हो जिसके साथ इंटरफेरेंस आने के चांसेस हो, तो इस चीज़ का हम ख्याल करता है एमएससी जो है कि कोई ऐसा चैनल बोरो ना किया जाए कि जिससे जो डोनर सेल की इंटरफेरेंस आ जाए या फिर उसके नेबरिंग सेल में इंटरफेरेंस उसमें आ जाए। तो इसलिए ये एमएससी इन तमाम फंक्शन को बेसिकली सुपरवाइज करता है। दूसरी जो चैनल असाइनमेंट स्ट्रेटजी है वो है डायनामिक चैनल असाइनमेंट स्ट्रेटजी। डायनामिक चैनल असाइनमेंट स्ट्रेटजी में ये होता है कि मोबाइल स्विचिंग सेंटर आपका हर सेल को जो है वो फिक्स नंबर ऑफ चैनल्स जो है वो एलोकेट नहीं करता, बल्कि ये होता है कि डायनामिकली हर बेस स्टेशन जो सेल में जो है वो नई कॉल रिक्वेस्ट पे या हैंड ऑफ रिक्वेस्ट पे जो है वो एक चैनल एमएससी से रिक्वेस्ट करता है और फिर एमएससी जो है अपने अवेलेबल चैनल्स में जो भी हैं या सूटेबल चैनल्स हैं वो उनमें से कोई एक चैनल जो है उसको एलोकेट करता है और फिर उस पे जो है कन्वर्सेशन आपकी होती है। तो अब इसमें यह है कि मोबाइल सेंटर जो है वो एलोकेट्स अ चैनल बाय टेकिंग इनटू अकाउंट टू थिंग्स। फर्स्ट द लाइकलीहुड ऑफ फ्यूचर ब्लॉकिंग, कि ऐसा कोई चैनल ना साइन किया जाए जिसकी वजह से कि आपकी ट्रैफिक जो है फ्यूचर में ब्लॉक हो जाए, या उस इसकी वजह ये हो सकती है कि आप एक सेल को अगर चैनल दे रहे हैं तो उसके जो एडजेसेंट सेल्स हैं वो आप नेबरिंग को आप असाइन नहीं कर सकते, जिसकी वजह से कि क्या होता है कि आपकी जो रिक्वेस्ट जो है वो ब्लॉक हो सकती हैं। तो ऐसा सूटेबल चैनल के जो कि करीब करीब में किसी और दूसरे सेल्स में जो है वो यूज़ ना हो रहा, तो इस तरह के जो है वो मोबाइल स्विचिंग सेंटर इस तरह के चैनल जो है वो एलोकेट करता है। और दूसरी उसमें जो चीज़ है वो ये कि द फ्रिक्वेंसी ऑफ यूज़ ऑफ दैट चैनल, कि वो चैनल जो है वो कितनी दफ़ा पहले यूज़ हो चुका है, या उस चैनल के जो है रीयूज डिस्टेंस, कि वो चैनल जो है किसी ऐसे सेल में यूज़ हो रहा है कि जिसके इंटरफेरेंस होने के चांसेस हैं उस होल इन्वायरमेंट में, तो इसलिए जो है वो फ्रिक्वेंसी ऑफ द यूज ऑफ द चैनल और फिर उस को चैनल डिस्टेंस को जो है उस चीज़ को भी देखते हुए फिर जो है मोबाइल स्विचिंग सेंटर जो है वो आपका असाइन करता है। इस तरह से मोबाइल स्विचिंग सेंटर जो है वो चैनल एलोकेट करता है जो अभी जो है करंटली किसी के इस्तेमाल में ना हो, और दूसरा ये कि उस चैनल का जो इस्तेमाल के अगर कहीं यूज हो रहा है तो उसका जो रीयूज डिस्टेंस है बेसिकली वो जो है रिस्ट्रिक्टेड जो लिमिट है उससे ज़्यादा हो, तो अगर इससे ज़्यादा हो तो उससे इंटरफेरेंस नहीं आएगी, इसलिए हमेशा जो एमएससी इन चीज़ को केयर करता है।
अब डायनामिक चैनल सैंपल स्ट्रेटजी का फायदा ये है जो कॉल ब्लॉकिंग जो प्रोबेबिलिटी है उसको कम करता है, इसलिए कि आपके पास चाहे दूसरे के फिक्स केस में तो ये था कि अगर आप एक चैनल जो है उसमें ज़्यादा यूजर्स आए दूसरे में कम है तो हम उनको बैलेंस या लोड को हम ट्रैफिक लोड को बैलेंस नहीं कर सकते, जबकि इस केस में क्या है क्योंकि डायनामिकली ऑन डिमांड रिक्वेस्ट होती है चैनल की, तो इसलिए चाहे जिस सेल में जितने भी यूजर्स हैं उतने सेल उतने चैनल उस सेल को एलोकेट करते हैं, और किसी एक सेल में कम यूजर्स हैं तो उसके पास कम चैनल होंगे। तो इस तरह से ये जो है एक ज़्यादा एफिशिएंट वे है, कॉल ब्लॉकिंग जो है वो उसमें ख़त्म हो जाती है, लेकिन इस सब चीज़ को परफॉर्म करने के लिए ऑफकोर्स ये एक एफिशिएंट वे है, लेकिन इस चीज़ के लिए MSC को बेसिकली जो है वो रियल टाइम डाटा जो है कलेक्ट करना पड़ता है अबाउट द चैनल यूज़, और उसके बाद हर चैनल की जो है वो रिसीव सिग्नल स्ट्रेंथ इंडिकेटर RSSI की वैल्यू को जो है वो मेजर करता रहता है, और ट्रैफिक डिस्ट्रीब्यूशन के चैनल किस किस तरह से जो है वो इसे करंटली यूज़ हो रहे हैं। तो इन पैरामीटर्स को बेसिकली ऑब्जर्व करने के लिए ये MSC पे जो एक एक्स्ट्रा बर्डन पड़ता है इन टर्म्स ऑफ ट्रैफिक और इन टर्म्स ऑफ कंप्यूटेशनल लोड, तो इन दो चीज़ों की वजह से जो है थोड़ा सा आपका MSC एक बॉटलनेक बन सकता है, लेकिन जो है इस तरह से आपकी जो चैनल यूटिलाइजेशन है या सिस्टम की जो कैपेसिटी है बेसिकली वो ट्रंकिंग कैपेसिटी जो आपकी काफ़ी इम्प्रूव हो जाती है। तो ये थी दो बेसिक टेक्निक्स जो कि हम चैनल असाइनमेंट में यूज़ करते हैं। अब इसके बाद जो है वो हैंड ऑफ स्ट्रेटजीज के हैंड ऑफ में हम क्या क्या टेक्निक्स इस्तेमाल करते हैं। सबसे पहले तो हैंड ऑफ होता क्या है, हैंड ऑफ ये एक मोबाइल यूज़र जो है वो जब एक डिफरेंट सेल में मूव करता है जबकि उसकी कॉल जो है स्टिल इन प्रोग्रेस है या कन्वर्सेशन की स्टिल इन प्रोग्रेस है, तो उस केस में MSC जो है वो उस कॉल को एक सेल से दूसरे सेल में ट्रांसफ़र करता है। अब इस हैंड ऑफ को परफॉर्म करने के लिए इस फंक्शन को इम्प्लीमेंट करने के लिए बेसिकली हमें जो इन्फॉर्मेशन या जो दो तीन चीज़ें चाहिए उसमें पहली चीज़ यह है कि आइडेंटिफाइंग न्यू बेस स्टेशन, कि नया बेस स्टेशन या नया सेल जो कि उस यूज़र के लिए मोबाइल यूज़र के लिए अप्रोप्रिएट हो वो नए सेल को आइडेंटिफाई करना, ताकि उसमें जो है उसका सिग्नल स्ट्रेंथ का जो लेवल है वो एक मिनिमम लेवल से ज़्यादा हो या बेहतर हो, और दूसरी उसमें चीज़ ये है कि ऐसा बेस स्टेशन के जिसमें जो है वो चैनल्स भी अवेलेबल हो, न्यू वॉइस चैनल्स और कंट्रोल चैनल दोनों चैनल्स भी जो है वो उसको मोबाइल यूज़र को उसको जो है वो बताने की ज़रूरत पड़ती है। तो ये इन्फॉर्मेशन जो है बेसिकली ये MSC को जो है वो अपने पास मेंटेन करता है, और फिर ये जो दो चीज़ आइडेंटिफाई करने के बाद जो हैंड ऑफ डिसीजन लेता है, और फिर जो यूज़र आपका उसके बाद जो उसके डिसीजन के बाद यूज़र जो है आपके नए सेल में जो है वो कनेक्ट होता है। लेकिन जब आप ये हैंड ऑफ प्रोसीजर परफॉर्म कर रहे होते हैं तो आपने इस चीज़ को इंश्योर करना है कि कोई भी हैंड ऑफ रिक्वेस्ट जो है वो फर्स्ट सक्सेसफुल होनी चाहिए, कि ये नहीं होना चाहिए कि उसमें इंटरप्शन हो या आप एक सेल से दूसरे सेल में जा रहे हैं तो आपके जो हैंड ऑफ पहले आपकी कॉल जो है वो ब्लॉक हो, आप दोबारा से नई रिक्वेस्ट बनानी लेनी पड़े। तो पहला तो इसकी रिक्वायरमेंट ये है कि हैंड ऑफ प्रोसीजर जो सक्सेसफुल होना चाहिए, दूसरा ये इनफ्रीक्वेंट होना चाहिए, कि हैंड ऑफ होने करने के लिए बेसिकली हमें बहुत से ओवरहेड्स इन्वॉल्व होते हैं, तो उन ओवरहेड से बचने के लिए कोशिश ये की जानी चाहिए कि हैंड ऑफ तभी करना चाहिए जबकि हैंड ऑफ की वाकई ही ज़रूरत पड़ती हो, अदरवाइज जो है वो फ्रिक्वेंटली कि जब एक यूज़र जो है एक ही सेल में या डिफरेंट लोकेशन से मूव कर रहा है उसके बाउंड्रीज में या डिफरेंट रीजन में मूव कर रहा है तो उस केस में हमें जो है वो हैंड ऑफ परफॉर्म करने की ज़रूरत नहीं, जो कि अननेसेसरी हैंड ऑफ होगा। और तीसरी जो रिक्वायरमेंट इम्परसेप्टिबल हो, कि यूज़र को जो है ये जो सारा प्रोसेस है वो उसके लिए हिडन हो, कि यूज़र को ना पता चले कि आपने जो है एक सेल से दूसरे सेल में मूव हैं, यानी कि वो यूज़र के लिए बिल्कुल ट्रांसपेरेंट ये सारी चीज़ें होनी चाहिए। तो इन चीज़ों को अचीव करने के लिए बेसिकली डिज़ाइनर जो है जो कि सेल सिस्टम का डिज़ाइनर इंजीनियर है वो उसको जो है वो हैंड ऑफ को इनिशिएट करने के लिए सबसे पहले तो एक ये डिफाइन करना पड़ेगा कि कोई भी सिग्नल लेवल जो कि एक वॉइस क्वालिटी के लिए सूटेबल है वो एक मिनिमम सिग्नल लेवल जो है वो उसको डिफाइन करना पड़ेगा, कि हाँ इस लेवल तक का अगर सिग्नल होगा तो वो हमारी कॉल के लिए सूटेबल है, अगर इससे कम होगा तो उसमें जो आपको सिग्नल टू नॉइज़ रेशियो या सिग्नल इंटरफेरेंस रेशियो जो है कम हो जाएगी, उस केस में कम्युनिकेशन जो है वो नो मोर इट कैन बी कंटिन्यूड। तो इन चीज़ों को जो है वो डिज़ाइनर जो है वो ख्याल करते। अब एक तो ये मिनिमम एक्सेप्टेबल लेवल है कम्युनिकेशन के लिए, फिर उसके बाद एक और जो लेवल है वो डिफाइन करता है डिज़ाइनर के एक थ्रेशोल्ड है कि मिनिमम लेवल को अचीव होने या उस लेवल तक आने से पहले ही हम जो है हैंड ऑफ रिक्वेस्ट जो है वो इनिशिएट कर दी जाए।
तो वो जो है वो थ्रेशहोल्ड जो है वो भी एक इम्पॉर्टेंट पैरामीटर है इसमें हैंड ऑफ में, जो कि हमें वो बताना पड़ता है। अब ये थ्रेशहोल्ड होता है ये स्लाइटली हायर देन द मिनिमम एक्सेप्टेबल लेवल ऑफ सिग्नल क्वालिटी, कि उसके थोड़ा सा उससे ज़्यादा होता है। अब ये कितना ज़्यादा होता है, नॉर्मली ये ख्याल किया जाता है कि ये जो थ्रेशहोल्ड है बेसिकली -90 dB to -100 dB के बीच में ये वैल्यू होती है। अब अगर हम इस डिफरेंस को डेल्टा से शो करें तो ये मार्जिन जो कि आप मिनिमम लेवल और थ्रेशहोल्ड दरमियान रखते हैं उसके हम फाइंड आउट कर सकते हैं कि थ्रेशहोल्ड पावर लेवल माइनस मिनिमम पावर लेवल, इनका जो डिफरेंस है बेसिकली वो आप उसको लेट से हम उसको डेल्टा से जो है वो रिप्रेजेंट कर सकते हैं। अब ये डेल्टा की वैल्यू ना तो ये बहुत छोटी होनी चाहिए ना ये बहुत बड़ी होनी चाहिए। अगर तो ये डेल्टा की वैल्यू बहुत बड़ी होगी तो उस केस में क्या होगा कि आपने जो मिनिमम लेवल है उससे थ्रेशहोल्ड आपका काफ़ी ज़्यादा है और उस केस में आपकी जो है वो एक्स्ट्रा जो है वो हैंड ऑफ आप जो है वो फ्रिक्वेंटली आप हैंड ऑफ जो है वो स्टार्ट करेंगे, जो कि एमएससी के ऊपर या पूरे इंटायर सिस्टम के ऊपर जो एक बर्डन है। तो इसलिए आप थ्रेशहोल्ड को ज़्यादा, ये जो डेल्टा के लिए ज़्यादा होगी हैंड ऑफ ज़्यादा फ्रिक्वेंट होंगे, और अगर डेल्टा की वैल्यू बहुत कम होगी, ये जो मार्जिन आप रख रहे हैं ये बहुत कम होगा, तो उस केस में ये होगा कि हैंड ऑफ आपने इतना लेट इनिशिएट किया है कि आपका सिग्नल के जो लेवल है वो इट वाज ऑलमोस्ट अप्रोचिंग टू द मिनिमम एक्सेप्टेबल लेवल, तो वो उसके करीब ही पहुंच रहा था कि आपने जो है ना बहुत जो है वो हैंड ऑफ तब स्टार्ट किया, तो उस वक्त में आपके पास इतना टाइम मार्जिन नहीं होगा कि आप वो पूरा हैंड ऑफ प्रोसेस जो है उस टाइम के दौरान जो आप उसको कंप्लीट कर रहे हैं। तो इसलिए आपको जो है वो डेल्टा की वैल्यू जो है वो बहुत केयरफुली आपको जो है वो सिलेक्ट करना पड़ती है, क्योंकि इन दोनों जो कन्फ्लिक्टिंग रिक्वायरमेंट्स हैं इनके बीच में ऐसी एक ऑप्टिमल वैल्यू होनी चाहिए। आप इस चीज़ को अगर हम इस फिगर में देखें, ये दो सिनेरियोज के जब हैंड ऑफ जब सक्सेसफुल होता है या हैंड ऑफ सक्सेसफुल नहीं होता, तो जैसा कि आप इस स्लाइड में देख रहे हैं कि पहला जो फिगर है वो इम्प्रॉपर हैंड ऑफ सिचुएशन है। इस सिग्नल में आप देखें कि लेट्स से एक यूज़र जो बेस स्टेशन वन में है एट पॉइंट ए पे है बेस स्टेशन वन में, और यूज़र जो है वो मूव होके पॉइंट बी पे जाता है, जो कि पॉइंट बी बेसिकली बेस स्टेशन टू में लाइक करता है। तो पॉइंट ए पे जो सिग्नल लेवल है वो आपका जो हैंड ऑफ थ्रेशहोल्ड वैल्यू है उससे ज़्यादा है। अब इम्प्रॉपर सिचुएशन में ये होता है कि आपने जो हैंड ऑफ का जो डिसीजन है, जो इनिशिएट करने का डिसीजन है, वो आपने इतना लेट लिया है कि जो सिग्नल का जो लेवल है बेसिकली वो मिनिमम एक्सेप्टेबल सिग्नल से भी कम हो गया है, और एक्चुअली आपकी कॉल जो उस वक्त जो है वो ड्रॉप हो जाती है, कह लें कि आपको अनसक्सेसफुल जो है वो हैंड ऑफ होगा। तो इसलिए आपको ये जो वैल्यू है थ्रेशहोल्ड वैल्यू और मिनिमम एक्सेप्टेबल लेवल जो है, इनके जो मार्जिन है बेसिकली आपको इतना रखना चाहिए कि आप उस दौरान में जब हैंड ऑफ जो है वो इनिशिएट कर सकें या उसको परफॉर्म कर सकें। दूसरा है प्रॉपर हैंड ऑफ सिचुएशन। प्रॉपर हैंड ऑफ सिचुएशन जिस तरह आप देख रहे हैं कि जैसे यूजर पॉइंट ए से मूव होता है टूवर्ड्स पॉइंट बी, अब जो ही जो है वो यूजर हैंड ऑफ थ्रेशहोल्ड तक पहुंचता है तो आप इमीडिएटली जो है आप हैंड ऑफ स्टार्ट कर देते हैं, इससे पहले कि वो लेवल जो है वो मिनिमम लेवल तक पहुंचे आप उससे पहले भी हैंड ऑफ स्टार्ट कर देते हैं, और यूजर जब पॉइंट बी पे पहुंचता है तो उस वक्त जो है उसका सिग्नल लेवल जो है वो इतना सफिशिएंट होता है कि वो एक नए बेस स्टेशन में मूव हो चुका होता है, एक तो नए सेल में मूव हो चुका होता है और दूसरा जो है उसके जो हैंड ऑफ जो प्रोसीजर्स होता है कंप्लीट हो चुका होता है। तो ये थी दो जो सिनेरियोज के जब जो है हैंड ऑफ हमें परफॉर्म करना चाहिए इस चीज़ को शो करने के लिए। इसके बाद अब हमें जब हैंड ऑफ होता है तो हैंड ऑफ के दरमियान में अगर कॉल ड्रॉप होती है तो कॉल ड्रॉप होने के क्या क्या रीजंस हो सकती हैं, उसमें जो सबसे पहली रीज़न है वो ये है कि आपका जो एक्सेसिव डिले आता है हैंड ऑफ में, कि हैंड ऑफ में जो इतना डिले आता है कि आप हैंड ऑफ थ्रेशहोल्ड से आप मिनिमम लेवल को आप रीच कर लेते हैं और तब आपके कॉल जो ड्रॉप होते हैं। अब ये जो डिले आता है ये किस वजह से आ सकता है, एक तो हमने कहा कि डेल्टा हो सकता है डेल्टा की वैल्यू बहुत कम हो, डेल्टा की वैल्यू कम या आपने कोई भी एक ऑप्टिमल वैल्यू सेलेक्ट कर ली, लेकिन इसमें एक जो इम्पॉर्टेंट चीज़ है कि एमएससी हो सकता है कि आपका एक उस पर जो है बहुत ट्रैफिक है और एमएससी जो है हैंड ऑफ को डिसीजन लेने में काफ़ी टाइम ले रहा है, तो अगर ये डिले ज़्यादा आ रहा है एमएससी की तरफ से तो फिर भी आपका जो हैंड ऑफ है वो सक्सेसफुल नहीं होगा, आपकी कॉल जो है ड्रॉप हो जाएगी। दूसरा जो कि पहले हम कह चुके हैं डेल्टा की वैल्यू बहुत कम है कि एमएससी को इतना टाइम नहीं मिल पाता कि उस हैंड ऑफ को जो है वो कम्प्लीट कर सके, और उसमें जो तीसरी ऑप्शन है कि जो कि सिंपल सी ऑप्शन है कि जो बेस स्टेशन के जितने भी चैनल्स को एलोकेट किए सारे के सारे यूज्ड हैं और उसके पास कोई अवेलेबल चैनल नहीं है कि वो हैंड ऑफ को जो है परफॉर्म कर सके। तो ये तीन बेसिक रीजंस कि जब आपकी कॉल जो है हैंड ऑफ के दौरान ड्रॉप हो सकती है।
अब उसके बाद एक अहम फैक्टर कि हमें हैंड ऑफ किस वक्त करना चाहिए, तो उसके लिए हम जिस तरह पहले भी कहते हैं कि ड्रॉप इन सिग्नल लेवल इज नॉट ड्यू टू मोमेंटरी फेडिंग, कि आपका जो सिग्नल लेवल हमने कहा कि मिनिमम लेवल तक अप्रोच हो जाता है, अब ये जो मिनिमम लेवल ये हैंड ऑफ थ्रेशोल्ड के दरमियान जो एक लेवल है, अब हो सकता है कि एक यूजर जो है वो एक सेल की बाउंड्री भी नहीं बल्कि बिल्कुल सेल के अंदर है, लेकिन तब भी उसका जो है वो सिग्नल लेवल जो है वो ड्रॉप हो जाता है। वो ड्रॉप हो सकता है कि आपके एक टेम्परेरीली किसी आप सिग्नल जो है वो फेड हो गया है, उस वजह से आपको ड्रॉप, तो आपको ये नहीं कि एक टेम्परेरी मोमेंटरी फेडिंग की वजह से आपको इमीडिएटली जो आपको हैंड ऑफ जो है वो स्टार्ट कर देना चाहिए। इसलिए इसके लिए हमें कुछ टाइम पीरियड के लिए बेस स्टेशन जो है वो उस सिग्नल को जो है वो मॉनिटर करता है, ताकि सिग्नल जो आपके अगर तो वो कंटिन्यूसली जो एक लेवल तक ड्रॉप हो रहा है तब जाके हम हैंड ऑफ को जो है वो स्टार्ट करें। और दूसरी चीज़ ये है कि हमें ये भी इंश्योर करना है कि मोबाइल जो है वो एक्चुअली जो है वो इन रियल सेंस जो है वो एक बेस स्टेशन एक सेल के अंदर से आउटसाइड जो है उसकी तरफ मूव हो रहा है, कि एक सेल से कहीं दूसरे सेल की तरफ जो है वो मूव हो रहा है। तो हमें जो इस चीज़ को भी मेक श्योर करना है कि वाकई ये जो डायरेक्शन है यूजर की वो टूवर्ड्स आउट ऑफ द सेल हो। इस चीज़ को इंश्योर करने के लिए कि मोमेंट्री फेडिंग नहीं है या यूजर वाकई सेल से मूव हो रहा है, इसके लिए हमें जो क्या होता है बेस स्टेशन जो है बेसिकली मॉनिटर करता है सिग्नल लेवल को फॉर सर्टन पीरियड ऑफ टाइम। और ये जो पीरियड है ये डिपेंड्स करता है कि व्हीकल स्पीड के वो जो व्हीकल कितनी तेज़ी से मूव हो रही है, अगर तो बहुत तेज़ी से मूव हो रही है तो फिर अगर आप जो है वो उसको जो है वो थोड़े टाइम पीरियड के लिए मॉनिटर करें वही काफ़ी होगा। लेकिन अगर वो जो है बहुत लो स्पीड से या लेट्स से पेडेस्ट्रियन यूज़र है तो उस केस में जो है वो हमें जो वो टाइम पीरियड है बेसिकली वो हमें लॉन्गर रखना पड़ेगा। तो बेसिकली ये डिसीजन जो है कि कितने टाइम पीरियड में मोनिटर करना ये हमें जो है वो डायनामिकली एडजस्ट करना पड़ता है। और अगर तो ये स्लोप ऑफ एवरेज सिग्नल स्ट्रेंथ जो है वो बहुत स्टीप है, बेस स्टेशन चूंकि जो कंटिन्यूसली जो है वो मोनिटर करता है सिग्नल लेवल को, जो कर्व है बेसिकली वो स्टीप हो जाए, तो उस केस में हम कहते हैं कि हैंड ऑफ जो है इमीडिएटली जो है वो स्टार्ट कर देना चाहिए। अब हैंड ऑफ जो है वो डिफरेंट सिस्टम्स में किस किस तरह से हम परफॉर्म करते हैं। जो पहला फर्स्ट जनरेशन एनालॉग सिस्टम थे जिसका के AMPS सिस्टम था, उसमें जो आपका हैंड ऑफ जो था बेसिकली वो बेस स्टेशन से इनिशिएट होता था, कि बेस स्टेशन जो है वो सिग्नल लेवल को मेजर करता है और मोबाइल स्विचिंग सेंटर जो है वो इस पूरे चीज़ को सुपरवाइज करता है। बेस स्टेशन जो है वो जितने भी उस सेल में जितने भी मोबाइल डिवाइसेस हैं या यूजर्स हैं उनके सिग्नल लेवल को कंटिन्यूसली जो है वो मॉनिटर करता है रिवर्स चैनल्स को, टू डिटरमिन दैट रिलेटिव लोकेशंस ऑफ ईच मोबाइल यूजर जो है वो कितनी है। तो उस लोकेशन को बेसिक क्योंकि जो RSSI या रिसीव सिग्नल स्ट्रेंथ है बेसिकली वो डिस्टेंस पे डिपेंड करता है, कि बेस स्टेशन से जितना ही यूजर आपका जो है वो फार होता जाएगा दूर होता जाएगा तो RSSI की वैल्यू जो है उतनी ही कम होती जाएगी, और जितना करीब होगा उतनी उसकी ज्यादा होगी। तो बेसिकली हम इस वैल्यू को जो एज ए इंडिकेटर ऑफ रिलेटिव लोकेशन के तौर पर हम इसको यूज कर सकते हैं। तो इससे अंदाजा बेस स्टेशन को जाता है कि यूजर जो है वो किस तरफ मूव हो रहा है, कितना मूव हो रहा है। और दूसरा ये है कि ना सिर्फ उस लोकल यूजर की बल्कि एक बेस स्टेशन में एक जो है वो हम लोकेटर रिसीवर जिसको जो कि एक स्पेयर रिसीवर होता है वो नेबरिंग सेल्स के जितने भी यूजर्स हैं उनकी सिग्नल स्ट्रेंथ को भी मॉनिटर करता है। हो सकता है कि किसी एक नेबरिंग सेल से एक यूजर जो है वो इस सेल के में जो मूव हो रहा है, तो इसलिए जो एक स्पेयर रिसीवर जो है वो यूज होता है बेस स्टेशन पे जो कि नेबरिंग सेल के जितने भी यूजर हैं उनके जो सिग्नल लेवल है उनको भी मॉनिटर करता रहता है। और ये सारी इन्फॉर्मेशन जो मोबाइल स्विचिंग सेंटर को हम प्रोवाइड करते हैं, और फिर मोबाइल स्विचिंग सेंटर जो है वो इन मेजरमेंट्स की बेस पे डिसाइड करता है कि अब हैंड ऑफ जो है वो जरूरी है या नहीं है। तो ये बेसिकली फर्स्ट जनरेशन में था। सेकंड जनरेशन में जो हमारा हैंड ऑफ है उसको हम कहते हैं मोबाइल असिस्टेड हैंड ऑफ MAHO। उसमें ये होता है कि मोबाइल डिवाइस जो है इटसेल्फ जो है वो डिफरेंट बेस स्टेशन जिनका सिग्नल को वो रिसीव कर रहा है उन तमाम बेस स्टेशन के सिग्नल को जो है वो कंटिन्यूसली मॉनिटर करता है, और वो जो RSSI की वैल्यू है वो बेस स्टेशन को जो है वो रिपोर्ट करता रहता है। और जब भी किसी एक बेस स्टेशन नेबरिंग बेस स्टेशन का सिग्नल लेवल जो है वो उसके करंट सर्विंग बेस स्टेशन है उससे ज़्यादा हो जाता है तो फिर इसका मतलब ये है कि यूज़र जो है वो एक ऐसे सेल में मूव हो रहा है या हो चुका है कि जिसमें कि उसको जो है वो उस नए सेल से जो है वो चैनल्स के एलोकेशन की ज़रूरत पड़ेगी या हैंड ऑफ प्रोसीजर स्टार्ट करने की ज़रूरत है।
तो इस तरह से ये डिसीजन ऑफ कोर्स जो है वायरलेस सेंटर ही लेता है, लेकिन इन्फॉर्मेशन है वो आपका मोबाइल डिवाइस बेसिकली इटसेल्फ जो है वो प्रोवाइड करता है। आप इस चीज़ को देखें कि ये ज़्यादा एफिशिएंट वे है कि बेस स्टेशन बढ़ नहीं बल्कि डिस्ट्रीब्यूटेड मैकेनिज्म है जिसमें कि हर डिवाइस जो इटसेल्फ जो है वो अपने हेड ऑफ को जो है वो मॉनिटर कर रहा है। तो ये ज़्यादा एफिशिएंट है बनिस्बत जो है वो आपके बेस स्टेशन बेस्ड जो मॉनिटरिंग है सिग्नल की। तो इसलिए ये जो है आज के जो भी सिस्टम है या जीएसएम सिस्टम है उसमें जो है मोबाइल असिस्टेंट हैंड ऑफ मैकेनिज्म जो है वो यूज़ हो रहा है। और ये मैकेनिज्म बेसिकली अभी हम नेक्स्ट देखेंगे मैक्रो सेलर कॉन्सेप्ट के, जिसमें कि आप एक सेल की कैपेसिटी को या एक सिस्टम की कैपेसिटी को इन्हांस करने के लिए आप एक सेल को माइक्रो सेल में डिवाइड कर लेते हैं। तो माइक्रो सेल के केस में जो है ये ज़्यादा एफिशिएंट है कि अगर हम मोबाइल के से अगर हम सिग्नल को जो है वो मॉनिटर करें और इससे हम एफिशिएंटली जो है हैंड ऑफ जो है वो परफॉर्म कर सकते हैं। इसके बाद एक और हैंड ऑफ जो है वो पॉसिबल है वो इंटर सिस्टम हैंड ऑफ है। इंटर सिस्टम हैंड ऑफ ये है कि यूज़र जो है वो एक सेलुलर सिस्टम से दूसरे सेलुलर सिस्टम पे जो है मूव हो रहा है। इसको बेसिकली हम रोमिंग भी कहते हैं। ये जो है एक ट्रंकिंग कॉल होगी ना कि एक लोकल कॉल। इस केस में जो है हमें जो है वो इस बात का जो है इंश्योर करना है कि जब हम एक इंटर सिस्टम हैंड ऑफ कर रहे हैं तो सबसे एक पहला फैक्टर ये है कि रोमिंग जो है वो अलाउड है या नहीं है, कि दूसरा सिस्टम जो है उसके पास जो है वो रोमिंग की जो है परमिशन उस यूज़र के पास है या नहीं है। और दूसरी चीज़ ये कि ये जो एक सिस्टम का जो मोबाइल स्विचिंग सेंटर है दूसरे सिस्टम के मोबाइल स्विचिंग सेंटर से कंपेटेबल है या नहीं। इसलिए कि डिफरेंट सिस्टम जो है डिफरेंट हैंड ऑफ स्ट्रेटजीज या डिफरेंट चैनल असाइनमेंट स्ट्रेटजीज जो है वो इंप्लीमेंट करते हैं, तो जिसकी वजह से उनमें इनकम्पेटेबल होने के चांसेस होते हैं। तो इस इंटर सिस्टम हैंड ऑफ के लिए जो मोबाइल स्विचिंग सेंटर का जो कंपेटेबल होना जो है वो ज़रूरी है, और इसलिए हम ये डिटरमिन करते हैं कि आया कि बिफोर हैंड ऑफ के ये कंपेटेबल है या नहीं। तीसरी चीज़ ये है कि डिफरेंट सिस्टम हैज़ डिफरेंट पॉलिसीज एंड मेथड्स फॉर मैनेजिंग हैंड ऑफ रिक्वेस्ट, के उन डिफरेंट पॉलिसीज के बेस पे जो है वो रिक्वेस्ट हैंड ऑफ रिक्वेस्ट बाद में प्रायोरिटाइज हैंड ऑफ है बाद में नहीं है, तो इस तरह के पॉलिसीज भी इंप्लीमेंटेड हो सकती हैं। तो ये चीज़ें जो है हमें इंटर सिस्टम हैंड ऑफ के लिए डिटरमिन करना ज़रूरी होती हैं। इट इज़ जनरली ऑब्जर्व दैट कॉल टर्मिनेशन इन मिडल ऑफ कन्वर्सेशन इज मोर अनोइंग देन बींग ब्लॉक्ड ऑन अ न्यू कॉल अटेम्प्ट। सो इफ यू ब्लॉक अ कॉल इन प्रोग्रेस इट विल मोर अगली टू ब्लॉक दैट रिक्वेस्ट। सो इस केस हम ये करते हैं कि हम जो है वो प्रायोरिटाइज कर देते हैं हैंड ऑफ रिक्वेस्ट को, तो उसको चैनल जो है वो प्रायोरिटाइज चैनल मिले, जबकि जो नई कॉल है उसके लिए हम जो कहते हैं कि चैनल अगर अवेलेबल है तो तब मिले। तो इसके लिए जो डिफरेंट जो है वो टेक्निक्स जो है यूज़ की गई हैं उसमें जो पहली टेक्निक है वो है गॉड चैनल कॉन्सेप्ट, कि हम जो गॉड चैनल जो है वो कुछ रिजर्व कर लेते हैं एक्सक्लूसिवली जो है वो हैंड ऑफ मैकेनिज्म के लिए, जिस पे ये होता है कि जब भी हैंड ऑफ होगा तो वो चैनल जो है सिर्फ उस हैंड ऑफ रिक्वेस्ट को मीट करने के लिए जो हम उनको यूज़ करते हैं। लेकिन इसका डिसएडवांटेज ये है ऑफकोर्स कि जिस तरह से हम रिजर्व कर लें हैंड ऑफ नहीं है तो चैनल आपके अनयूज रहेंगे, गो कि अगर नई कॉल रिक्वेस्ट आती भी है तो आप उन चैनल को यूज़ नहीं करते। तो इस तरह से आपके जो सिस्टम को इनएफिशिएंट यूटिलाइजेशन या कैपेसिटी जो है थोड़ी सी उसमें जो आपकी कम हो जाती है। तो इस चीज़ को जो है हम जो है वो रिकवर कर सकते हैं अगर हम कोई डायनामिक चैनल असाइनमेंट स्ट्रेटजी यूज़ करें इस हैंड ऑफ रिक्वेस्ट के लिए, कि जो हमने गॉड चैनल्स यूज़ किए हैं उनको जो एलोकेशन है उनकी वो डायनामिकली हो। तो उस केस में हम कहते हैं कि हम जो है वो थोड़े से चैनल जो है बजाय इसके ज़्यादा चैनल रिजर्व करें कम चैनल जो रिजर्व कर सकते हैं, और फिर वो जो कम चैनल हैं वो डायनामिकली डिफरेंट सेल्स को या बेस स्टेशन को हम वो एलोकेट करते हैं कि हर नई रिक्वेस्ट पे। तो इस तरह से ये स्ट्रेटजी है इसको हम ज़्यादा बेहतर जो है वो बना सकते हैं। दूसरा जो मैकेनिज्म है वो हैंड ऑफ के प्रायोरिटाइज करने का वो है क्यूइंग मैकेनिज्म, कि जो भी आपके हैंड ऑफ रिक्वेस्ट आती हैं आप उनको जो है वो क्यू कर देते हैं। ये बेसिकली इस नज़रिया पे भी टेक्निक जो है बेसिकली डिवाइस की गई है कि हमेशा जो है वो हैंड ऑफ जब थ्रेशहोल्ड हमने जो डिफाइन किया है और जो मिनिमम सिग्नल लेवल का डिफाइन किया है वो जो यूज़र को उस थ्रेशहोल्ड से मिनिमम लेवल तक जो है वो जानने के सिग्नल उसके डिके होते तक आपको कुछ ना कुछ टाइम जो है लैप्स होता है, तो वो जो टाइम पीरियड होता है वो इतना सफिशिएंट होता है कि हम जो है वो कॉल को जो है जितनी भी हैंड ऑफ रिक्वेस्ट है उनको हम जो है वो क्यू कर सकते हैं। इससे फ़ायदा ये होगा कि जैसे कि हम अनअवेलेबिलिटी के बेस हम अपनी कॉल को जो है वो टर्मिनेट कर दें या ड्रॉप कर दें, हम जो कॉल को क्यू कर देते हैं और जो ही उस ड्यूरेशन के दौरान हमें कोई नया चैनल अवेलेबल होता है हम उस चैनल को हैंड ऑफ रिक्वेस्ट के लिए हम उसको एलोकेट कर देते हैं।
तो इससे आपके जो कॉल ब्लॉकिंग या टर्मिनेशन प्रायोरिटी है आपकी, वो आपकी कम हो जाएगी। इस तरह से ये जो है एक ट्रेड ऑफ है बिटवीन डिक्रीज इन प्रायोरिटी ऑफ फोर्स टर्मिनेशन एंड टोटल ट्रैफिक। इससे आपके जो है वो कि आपने वो जो चांसेस ऑफ टर्मिनेशन है वो तो आपने कम कर दिए, लेकिन इससे आपकी जो टोटल ट्रैफिक है बेसिकली वो आपकी इससे कम हो जाएगी। तो ये बेसिकली इन दोनों के दरमियान में एक ट्रेड ऑफ है कि क्यूइंग से आपकी टोटल ट्रैफिक जो है वो कम, इसलिए कि आपने जो है हैंड ऑफ के लिए रिक्वेस्ट उनके लिए आपने वो नेक्स्ट अवेलेबल चैनल उनके लिए यूज कर लिए, जबकि नई कॉल उस पर जो हम नहीं एलोकेट कर सकेंगे, तो सर टोटल ट्रैफिक आपकी कम हो जाएगी, लेकिन जो है वो कॉल जो टर्मिनेशन है ड्यू टू हैंड ऑफ जो है वो आपकी कम हो जाएगी। लेकिन स्टिल जो है हम ये कहते हैं कि गो के हमने क्यूंग से जितनी भी रिक्वेस्ट हम जो है वो उस पर कर सकते हैं, लेकिन ये आइडियल केस है स्टिल की। हम ये कह सकते हैं कि जीरो प्रोबेबिलिटी नहीं है कि कॉल जो है आपकी हमेशा जो है वो रिक्वेस्ट हैंड ऑफ रिक्वेस्ट जो है मीट हो जाए, तो इसलिए जो है देर आर स्टिल चांसेस कि आपकी कॉल जो है टर्मिनेट या ड्रॉप हो जाए। ये डिपेंड करता है आपके सिग्नल लेवल्स पे या आपके जो मोबाइल स्विचिंग सेंटर पे कितना लोड है उसके बेस पे ये डिटरमिन होता है कि आप जो है वो रिक्यूइंग मैकेनिज्म कितना एफिशिएंट है। क्यूंग के लिए जो क्यू का साइज और ये जो डिले है जो कि थ्रेशोल्ड और मिनिमम लेवल के दरमियान जो डिले है बेसिकली ये डिटरमिन करता है कि आपके जो कॉल के टर्मिनेट होने की क्या चांसेस हैं। तो ये था प्रायोरिटाइजिंग हैंड ऑफ। अब प्रैक्टिकली जो है जब हम हैंड ऑफ करते हैं तो व्हाट आर द प्रैक्टिकल कंसीडरेशंस ऑफ हैंड ऑफ, उसके लिए जो है वो हैंड ऑफ के लिए अगर हम जो है वो जनरली हम डिफरेंट प्रॉब्लम्स जो है वो एक्सपीरियंस करते हैं। फॉर एग्जांपल के हाई स्पीड व्हीकल्स में जो यूज़र है वो बहुत तेज़ी से एक सेल को पास करता है इन अ मैटर ऑफ सेकेंड्स, जबकि अगर वही हाई स्पीड यूज़र एक माइक्रो सेल में होगा तो आप देखेंगे माइक्रो सेल में जो फ्यू सेकेंड्स में जो है वो सेल को पास कर जाएगा। और इस तरह से जो हैंड ऑफ बर्डन जो है मोबाइल स्विचिंग सेंटर पर या बेस स्टेशन पर वो काफ़ी बढ़ जाएगा। तो एक तो ये इशू है, दूसरा ये कि जो स्लो स्पीड या पेडिस्ट्रियन यूजर्स हैं वो जो है बहुत कम स्पीड से मूव होते हैं, तो उनमें जो हैंड ऑफ जो है वो बहुत कम होता है। तब एक हाई स्पीड यूजर और एक लो स्पीड यूजर है, इन दोनों को आप जो एक सिस्टम में जो अकोमोडेट करना चाहते हैं या इसके बेस पे हम अपने हैंड ऑफ मैकेनिज्म को डिवाइस करना चाहते हैं, तो अगर तो हम इस जो सेल के जो कवरेज है या उसके जो एरिया है अगर हम ज़्यादा कर लेंगे ज़्यादा करेंगे कंसिडरिंग द हाई स्पीड यूजर्स, तो उस केस में आप ये देखेंगे कि आपका जो रीयूजबिलिटी है वो कम हो जाएगी। जो कि हमने माइक्रो सेल का कॉन्सेप्ट यूज़ किया सिस्टम कैपेसिटी को बढ़ाने के इन्हांस करने के लिए, वो आपको कॉन्सेप्ट या उसको आप माइक्रो सेल के स्वरूप में आप सिस्टम डिज़ाइन नहीं कर पाएंगे। तो इस चीज़ को इशू को जो है वो ओवरकम करने के लिए जो है डिफरेंट जो है वो कॉन्सेप्ट उस पर यूज़ किए गए हैं। एक ये डिफरेंट वेलोसिटीज और दूसरा ये है कि सिस्टम कैपेसिटी को इंक्रीज करने के लिए बाद हमें एडिशनल सेल की भी जरूरत पड़ सकती है। तो ये जो एडिशनल सेल जो आप कैपेसिटी को इंक्रीज करने के लिए होते हैं, अब ये डिफरेंट कंस्ट्रेंट्स की वजह से कि आपके पास जो डिफरेंट जो है वो लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज हैं या आपके स्पेक्ट्रम की अनअवेलेबिलिटी की वजह से आप जो है नई सेल साइट्स जो है वो आप इंस्टॉल नहीं कर सकते। तो इन चीज़ों को जो है वो ओवरकम करने के लिए बेसिकली हम जो कॉन्सेप्ट यूज़ करते हैं अम्ब्रेला सेल का, कि आप ये कहते हैं कि एडिशनल सेल जो है वो एग्जिस्टिंग सेल की सेम लोकेशन पे आप उनको इंस्टॉल करते हैं, इस तरह से कि जो डिफरेंट सेल सेम लोकेशन पे आप जो इंस्टॉल करें उनमें एंटीना की जो हाइट्स हैं वो डिफरेंट होंगी और आपके जो पावर लेवल्स हैं हर जो ट्रांसमीटर्स के बेस स्टेशन के ट्रांसमीटर्स के जो पावर लेवल्स हैं वो डिफरेंट होंगे। तो इससे डिफरेंट पावर लेवल्स और डिफरेंट एंटीना हाइट्स के बेस पे हम जो है वो एक ही लोकेशन में डिफरेंट जो है वो सेल जो है वो हम उस पर वो साइट्स जो है हम उस पर डिज़ाइन कर सकते हैं या अकोमोडेट कर सकते हैं। तो इससे क्या होगा, अम्ब्रेला सेल लार्ज कवरेज भी आपने सपोर्ट कर ली, लार्ज कवरेज इस तरह से कि आपने हाई ट्रांसमिशन पावर यूज़ करके हाइट ज़्यादा हाइट पे एंटीनास इंस्टॉल करके माउंट करके आपने जो है वो ज़्यादा कवरेज यूज़ कर ली, और उसी लोकेशन पे आपने कम ट्रांसमिशन पावर के साथ या कम हाइट के एंटीनास पे आपने जो है वो स्मॉल कवरेज भी आपने अचीव कर ली। तो इस तरह से जो है आप जो ज़्यादा जो हाई स्पीड यूज़र उनको आपने जो ऐसे सेल्स में आपने अकोमोडेट किया कि जिनकी कवरेज ज़्यादा है, और जो स्मॉल मूविंग या आपके जो कम वेलोसिटी वाले यूज़र्स जो हैं उनके लिए पेडिस्ट्रियन यूज़र उनके लिए आपने माइक्रो सेल यूज़ किए जिन पे कि आपकी ट्रांसमिशन पावर बहुत कम है, उनका रेंज जो है वो बहुत उस सूरत उनकी रेंज बहुत कम। तो इस तरह से जो आप उनको डिफरेंट सेल्स में कमेंट करते हैं। अब ये उनकी स्पीड जो है बेसिक जैसा पहले भी कह चुके हैं कि बेस स्टेशन जो है वो सिग्नल स्ट्रेंथ को मेजर करता है
और जिस तरह से सिग्नल स्ट्रेंथ में वेरिएशन आती जाएगी उस बेस पे जो है वो अपने रिलेटिव लोकेशन को डिटरमिन करता है कि एक यूजर जो है वो कितनी लोकेशन या किस स्पीड से मूव हो रहा है। जैसे जैसे उसमें सिग्नल में डिके आएगा या उसमें इंक्रीज आएगी उस हिसाब से आपकी लोकेशन जो है वो उसकी स्पीड जो है उससे हम डिटरमिन कर सकते हैं। जिस तरह के आप इस फिगर में देख रहे हैं एक अम्ब्रेला सेल में कि आपके पास एक ऐसा सेल है जिसमें कि कैंटीना ज़्यादा हाइट पे है और उसके जो कवरेज रीजन है वो ज़्यादा है, इसलिए कि वो ज़्यादा ट्रांसमिशन पावर पे जो है वो ट्रांसमिशन कर रहा है, जबकि उसी एरिया में जो है कुछ स्मॉल सेल्स भी हैं माइक्रो सेल्स जो कि जिनके जिनमें एंटीना की हाइट्स कम है और उनके जो ट्रांसमिशन पावर कम होने की वजह से उनके कवरेज रीजन भी कम है। तो ये आपके एक ये बेसिकली आपके ओवरऑल एक अम्ब्रेला सेल के तौर पर हम इसको कंसिडर करते हैं जिसमें कि आप हाई स्पीड यूजर्स भी और लो स्पीड यूजर्स भी आप उसमें अकोमोडेट करते हैं इन अ गिवन लोकेशन। सेल ड्रैगिंग में ये है कि आप यूजर जो है माइक्रो सेल्स होने की वजह से जो कि हम बाद में हम इसको डिस्कस करेंगे कि एक माइक्रो सेल के रीजन इतना कम होता है कि बाद का यूजर जो है वो सेल्स जो पेडिस्टन यूजर है वो या एक कोई भी यूजर जो है वो एक उस एंटीना के डायरेक्ट लाइन ऑफ साइट पे पाथ में होता है, तो जिसकी वजह से आपका सिग्नल लेवल जो है वो इतना कम नहीं होता। अगर गो के वो यूजर जो है वो सेल के बाउंड्री पे भी चला जाए, इवन को उसकी बाउंड्री से आगे बियॉन्ड नेक्स्ट सेल भी चला जाए, तब भी वो जो है सिग्नल लेवल जो है वो इतना कम नहीं होता कि हैंड ऑफ रिक्वेस्ट जो नहीं छोड़े, या उसको इस तरह से कह लें कि वो सिग्नल लेवल इतना कम नहीं होता कि वो हैंड ऑफ थ्रेशोल्ड तक जो है वो पहुंच सके, ताकि वो यूजर जो है वो किसी वेल बियॉन्ड द बाउंड्रीज ऑफ द नेक्स्ट सेल उसमें पहुंच जाता है। तो उस केस में भी आपका जो है वो सिग्नल लेवल स्टिल वही से अच्छा बेहतर रहता है और यूजर जो है वो यही अज्यूम करता है कि आपको उसी स्टेशन वही बेस स्टेशन जो है उसको सर्व करता है। अब इसका जो है वो ड्रॉबैक क्या होगा, गो के आपको हैंड ऑफ आपने इनिशिएट नहीं किया, इसका डिसएडवांटेज ये होगा कि वो जो यूजर है वो दूसरे सेल की जो ट्रांसमिशन है उसमें जो है वो इंटरफेयर करेगा, वो को चैनल भी हो सकती है या एडजेसेंट सेल इंटरफेरेंस भी हो सकती है, तो इन दोनों तरह के केस में इंटरफेरेंस आएगी जिससे कि आपके जो वॉइस क्वालिटी है वॉइस कम्युनिकेशन है बेसिकली उस पर जो है वो इफेक्ट आएगा। इस कॉन्सेप्ट को बेसिकली हम कहते हैं सेल ड्रैगिंग के दिस क्रिएट्स बेसिकली पोटेंशियल इंटरफेरेंस इन अ यूजर हैज ट्रेवल डीप विद इन अ नेबरिंग सेल। इस चीज से अवॉइड करने के लिए हमें जो डिफरेंट जो हैंड ऑफ के जो पैरामीटर्स हैं जिस तरह के थ्रेशोल्ड है उसको हमें जो केयरफुली जो है उनको एडजस्ट करना पड़ेगा, ताकि ये नहीं कि इस केस में जिसमें हम बता चुके सिग्नल का लेवल इतना ड्रॉप नहीं होता कि वो थ्रेशोल्ड तक पहुंच जाए, तो उस केस में हम डायनामिकली थ्रेशोल्ड को जो है ज़्यादा लेवल तक ले आते हैं ताकि यूजर जो है वो इमिडिएटली जो है वो हैंड ऑफ जो स्टार्ट कर सके। ये बेसिकली सेल्फ ड्रैगिंग कॉन्सेप्ट है। अब ये हैंड ऑफ जो है वो फर्स्ट जनरेशन में कैसे होता है, जो हम पहले कह चुके हैं कि फर्स्ट जनरेशन में जो है वो बेस स्टेशन इनिशिएट होता है। अब जब बेस स्टेशन के बेस पे हैंड ऑफ हम परफॉर्म करते हैं तो उसमें ये होता है कि जो टाइम हमें लगता है बेसिकली हैंड ऑफ को परफॉर्म करने के लिए वो 10 सेकेंड्स होता है, यानी कि जो हैंड ऑफ जो है वो 10 सेकेंड्स में जाके कम्प्लीट होता है। अब ये टाइम इतना ज़्यादा है कि थ्रेशोल्ड और जो मिनिमम लेवल है उसके दरमियान जो सिग्नल का जो लेवल जो डिफरेंस है वो जो मार्जिन हमें डेल्टा की वैल्यू कही है वो डेल्टा जो इस ज़्यादा टाइम पीरियड होने के वजह से डेल्टा की वैल्यू बेसिकली हमें ज़्यादा रखनी पड़ेगी, और वो जो वैल्यू होती है वो इन ऑर्डर ऑफ 6 to 12 डेसिबल्स की सूरत में होती है, जबकि यही हैंड ऑफ वैल्यू जो है वो सेकेंड जनरेशन में जो है वो तकरीबन 1 or 2 seconds होती है। तो 1 या 2 सेकेंड्स होने की वजह से हमारे पास जो वो हैंड ऑफ हम बहुत क्विकली परफॉर्म कर सकते हैं और इस तरह से जो डेल्टा की वैल्यू जो मार्जिन है बेसिकली उसको हम कम रख सकते हैं, और ये जो डेल्टा की वैल्यू है इसको नॉर्मली हम इसको जो सेकंड जनरेशन में या जीएसएम सिस्टम में जो है वो 0 to 6 डेसिबल के बीच में हम इसको जो है वो रखते हैं। बेसिकली MSC जो है मोबाइल स्विचिंग सेंटर इसको जो है सुपरवाइज करता है इन सारी चीज़ों के, और उसके पास जो सेकेंड जनरेशन में इतना सब्सटेंशियल टाइम होता है कि वो कॉल के जो है वो जो हैंड ऑफ रिक्वेस्ट है इसको रेस्क्यू कर सके। तो इस वजह से हम कहते हैं कि 2G में जो है वो उसकी वजह ये थी कि वो मोबाइल असिस्टेंट हैंड ऑफ है उसमें हमें जो है वो इमिडिएटली हमें जो हैंड ऑफ का रिस्पांस मिल जाता है, उसके जो जो पैरामीटर्स हमें अवेलेबल होते हैं और इससे जो MSC जो है वो फौरी जो है वो उसको जो है हैंड ऑफ परफॉर्म कर सकता है। इस तरह से जो आपका जो CDMA बेस्ड सिस्टम है उसमें जो हैंड ऑफ होता है बेसिकली CDMA में होता है कि फ्रिक्वेंसी जो हम उसको रियूज नहीं करते बल्कि हर यूजर के डिफरेंट कोड्स हम जो है वो ऑर्थोगोनल कोड्स जो है वो असाइन करते हैं, और फ्रिक्वेंसी जो डिफरेंट सेल्स में सेम फ्रिक्वेंसी हो सकती है,
तो इसीलिए हम कहते हैं कि जो आपका जो CDMA सिस्टम है इसमें आपका हार्ड हैंड ऑफ नहीं होता। हार्ड हैंड ऑफ का मतलब ये है कि आपका चैनल जो है वो चेंज नहीं होते, बल्कि सिर्फ आपके कोर्स जो है वो चेंज होते हैं। तो इस चीज़ को हम कहते हैं सॉफ्ट हैंड ऑफ। IS-95 या CDMA सिस्टम में ये होता है कि मोबाइल जो है बेसिकली तमाम बेस स्टेशन से सिग्नल को रिसीव कर रहा होता है और उनके सिग्नल स्ट्रेंथ को जो है मेजर करता है, और फिर जब भी उसने हैंड ऑफ करना है चेंज करना है तो उसमें से जो बेस्ट उसको सिग्नल रिसीव होता है जिसकी स्ट्रेंथ सबसे ज़्यादा होती है उस सिग्नल को यूज़ करता है। अब इसमें हमें चैनल एलोकेशन की जो है वो जरूरत नहीं पड़ी, इसलिए कि तमाम बेस स्टेशन जो है वो सेम चैनल यूज़ कर रहते हैं और यूज़र को जो सिर्फ डिफरेंट जो पैरामीटर होता है वो उसका ऑर्थोगोनल कोड होता है, कोई उसका अपना ऑर्थोगोनल कोड जो है वो डिफरेंट सेल में उसको हम वो उसको यूज़ करते हुए जो है वो हैंड ऑफ प्रोसीजर जो है वो परफॉर्म करता है। तो ये था आज के लेक्चर के बारे में। इस आज के लेक्चर में बेसिकली हमने क्या किया, हमने डिस्कस किया, सबसे पहले हमने चैनल असाइनमेंट स्ट्रेटजीज जो है वो उनको डिस्कस किया। उसमें हमने दो स्ट्रेटजीज जो है वो बताई, पहली थी फिक्स्ड चैनल असाइनमेंट स्ट्रेटजी, दूसरी थी डायनामिक चैनल असाइनमेंट स्ट्रेटजी। फिक्स्ड चैनल असाइनमेंट में ये होता है कि मोबाइल स्विचिंग सेंटर जो है वो हर बेस स्टेशन के जो है वो फिक्स सेट ऑफ चैनल जो है वो एलोकेट कर देता है, और फिर वो जो बेस स्टेशन है हर रिक्वेस्ट जो भी नई रिक्वेस्ट होती है उन एलोकेटेड चैनल में से जो है वो एक चैनल जो है वो अवेलेबल चैनल जो है वो एलोकेट रिक्वेस्ट को जो है वो एलोकेट करता है। और अगर आपके पास जो है वो चैनल जो सारे जो है वो यूज हो जाते हैं तो फिर नई रिक्वेस्ट के लिए जो है वो उसको ब्लॉक हो जाती है, वो नई रिक्वेस्ट जो है उसको हम फुलफिल नहीं कर पाते। अब ये गो के सिंपल टेक्निक थी, लेकिन ये था कि ये इनएफिशिएंट टेक्निक है। इसको थोड़ा सा एफिशिएंट बनाने के लिए हमने चैनल बोरिंग का कॉन्सेप्ट इंट्रोड्यूस कराया कि चैनल जो है एक बेस स्टेशन जो नेबरिंग बेस स्टेशन से जो एक चैनल जो है बोरो कर सकता है, और इस चीज़ का ख्याल रखा जाता है कि वो उस बोरिंग चैनल से जो है डोनर सेल में जो है वो उसकी कम्युनिकेशन में उसमें इंटरफेरेंस ना आए या उसमें कोई डिसरप्शन ना आए। दूसरी डायनामिक चैनल असाइनमेंट में ये कि बेस स्टेशन को जो हम चैनल एलोकेट नहीं करते फिक्स, बल्कि जब भी कोई नई कॉल रिक्वेस्ट आती है तो वो रिक्वेस्ट जो है मोबाइल स्विचिंग सेंटर को फॉरवर्ड करते हैं, और मोबाइल स्विचिंग सेंटर जो है वो डिफरेंट पैरामीटर्स को देखते हुए कंडीशन को देखते हुए जो है उस कॉल को जो है वो चैनल असाइन करता है। वो इस तरह से कि उस चैनल वो जो असाइन करता है वो चैनल जब कोई एक रिस्ट्रिक्टेड डिस्टेंस के बीच में जो है वो चैनल किसी और सेल में यूज ना हो रहा है, तो इस तरह से ताकि इंटरफेरेंस होने के चांसेस ना हो, तो इस तरह से एक वाइसिंग सेंटर जो है वो उसको असाइन करता है। फिर हमने डिफरेंट हैंड ऑफ स्ट्रेटजीज देखी थी कि हैंड ऑफ हमें वेन टू हैंड ऑफ के हैंड ऑफ के लिए जो है वो जो हमने कहा कि हैंड ऑफ थ्रेशहोल्ड और मिनिमम लेवल ऑफ सिग्नल जो है उसमें जो मार्जिन है वो कितना हो ताकि हैंड ऑफ जो है वो हम परफॉर्म कर सकें। और उसके बाद फर्स्ट जनरेशन में हैंड ऑफ जो है बेसिकली बेस स्टेशन बेस्ड है, जबकि सेकंड जनरेशन में हैंड ऑफ जो है मोबाइल असिस्टेड हैंड ऑफ है कि मोबाइल जो है सिग्नल स्ट्रेंथ को जो है डिफरेंट बेस स्टेशन सिग्नल स्ट्रेंथ को मेजर करता है, फिर उस बेस पे जो है वो जो सूटेबल बेस स्टेशन उसमें जो है वो जाता है। फिर हैंड ऑफ प्रायोरिटाइजेशन है कि हम जो है वो हैंड ऑफ के लिए जो है वो चैनल को प्रायोरिटाइज करते हैं कि हैंड ऑफ की रिक्वेस्ट को जो है नॉर्मल नई कॉल रिक्वेस्ट की से ज़्यादा प्रायोरिटी देते हैं। उसमें जो है था कि हम जो है गॉड चैनल कंसेप्ट के पर्टिकुलर चैनल जो एलोकेट कर लेते हैं हैंड ऑफ के लिए, जिससे कि हम जो है वो हैंड ऑफ रिक्वेस्ट को जो है फुलफिल करने की कोशिश करते हैं, या उसमें क्यूंग रिक्वेस्ट है कि हैंड ऑफ रिक्वेस्ट को हम क्यू कर लेते हैं, इस तरह से कॉल टर्मिनेशन प्रायोरिटी आपकी वो कम हो जाती है। फिर हमने कहा कि डिफरेंट जो हैंड ऑफ कंसंट्रेशन है एक अम्ब्रेला सेल कि एक ही सेल में जो मल्टीपल सेल साइट जो है वो हम अकोमोडेट करते हैं, उसमें के बाद सेल की कवरेज ज़्यादा होती है बाद की कम होती है, वो डिफरेंट यूजर्स को जो कि इनकी स्पीड्स वेरी करती है उनको अकोमोडेट करने के लिए हम जो है वो अम्ब्रेला सेल कॉन्सेप्ट यूज़ करते हैं। फिर फाइनली हमने कहा कि सेल ड्रैगिंग क्या है कि सेल जो है वो जब एक यूजर एक सेल में रहते हुए जो है उसका सिग्नल लेवल इतना कम नहीं होता कि दूसरे सेल में मूव हो जाता है, इसलिए उसको हैंड ऑफ थ्रेशहोल्ड तक उसकी वैल्यू नहीं पहुंचती, तो ये बेसिकली इंटरफेरेंस का बायस है। तो इस चीज़ को भी माइक्रो सेल्स में ये ज़्यादा इसके चांसेस होते हैं, इसको भी हम अवॉइड करने की जरूरत पड़ती है। तो ये था आज के लेक्चर के बारे में। इंशाल्लाह सी यू इन नेक्स्ट लेक्चर। टेक केयर एंड अल्लाह हाफिज़।